जय श्री राम दोस्तों। सीपीयू तो खरीद दिया करी भाई, वो यहाँ क्या मना घर का रोला करा है तो सीपीयू ले जा रोला कौन कराएंगे। बात भी है भाई ने, फिर भाई बोले भाई जी मैं बनवा दूंगा वीडियो। क्या नाम भाई जी? हिमांशु शिवा में बेनावती मेनावती खुशी है राहुल सर का सर है भाई। राहुल के नाम है मनीष भाई है। अब तो मनीष भाई आई जो यार सामने मेरे कौन है भाई लोगों। ओ मनीष भाई खरीदिया सीपीयू i3 को सीपीयू दी है 4 GB रैम 256 GB SSD के साथ मात्र कितना दिया मैंने 5000 रुपया को सीपीयू दिया i3 को। अगर तने भी चाहिए डेस्कटॉप तो नो राजी हो कंप्यूटर बाजार पर। मोबाइल नंबर तार करना है तो ठीक है, नीचे होकर 992557 जय श्री राम। गिफ्ट में दिया है कीबोर्ड माउस पैड, इतनी चीज गिफ्ट में दिया। सीपीयू 5000 की है।